जब आपकी कूलर की मोटर पानी नहीं उठाती है, मोस्टली लोग क्या करते हैं, इस दौरान कूलर की मोटर को चेंज कर देते हैं। मोटर काफ़ी छोटी आती है और चीप क्वालिटी की आती है, तो लोग क्या करते हैं कि इसको यूज एंड थ्रो के रूप में काम में लेते हैं। पर मैं दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दूं कि इस मोटर को ठीक किया जा सकता है। यानी 90% चांस होते हैं ठीक होने के, ये नहीं कहता 100% होते हैं, मगर आप एक बार ट्राई जरूर करना अगर मोटर पानी नहीं उठा रही है। अब होता क्या है, हमारे पानी के अंदर नमक की मात्रा होती है और उस नमक की एक अंदर लेयर बन जाती है। इसमें जो कॉइल लगी होती है उसके अंदर एक मैग्नेट और लगी होती है, तो मैग्नेट में भी क्या होता है दोस्तों कि वहाँ पे भी नमक की लेयर बन जाती है। मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये देखिए आप ध्यान से, पूरी जो व्हाइट एक लेयर बन चुकी है। तो अभी मैग्नेट को बाहर निकालते, इस मैग्नेट को देख लो आप, यहाँ पे भी बन चुकी है, पूरी की पूरी एक लेयर बन चुकी है। तो आपको करना क्या है, एक सूती कपड़ा लेना है, सूती कपड़े से मोटर को अंदर से साफ कर लेना है। अब साफ करके आप उस मोटर को डालोगे और उस दौरान आप उसको चेक करोगे तो दोस्तों आपकी मोटर है वो पानी आसानी से उठा लेगी।